दोस्तों, यह गाय बहुत ही मेहनती है। यह पूरे दिन खेत में काम करती है और गन्ने की फसल लगाती है और रोज उसे पानी देती है। कुछ दिनों बाद गन्ना बढ़ने लगता है, लेकिन तभी कुछ बंदर उस खेत में आ जाते हैं और वह गन्नों को तोड़ने और खाने लगते हैं, जिससे सारा गन्ना खराब हो जाता है। तभी गाय आ जाती है और सारे बंदरों को भगा देती है और पुलिस को फोन लगा देती है। जब पुलिस आ जाती है तो वह गाय रोती हुई सारी बात उन पुलिस वालों को बता देती है। पुलिस वाले गाय पर विश्वास करके उन बंदरों को पकड़ लेते हैं और उन सबको जेल में डाल देते हैं। तो दोस्तों, इस गाय के लिए एक लाइक तो कर दीजिए।